बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये मेरे पास मोबाइल है J510, ठीक है जी। इसका यूनिट चेंज किया हमने, जो बाज़ार से मिलता है आम TFT वाला। यूनिट चेंज करने के बाद दोस्तों ऐसा हो कि ये बैक में जिसके बैक ना बैक ये काम नहीं करते, ये भी काम नहीं करता, ठीक है जी। इसके ऊपर मैंने प्रोटेक्टर भी लगा दिया है, प्रोटेक्टर लगाने से बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा, ठीक है जी। इसको हम मसला इसका हल करते हैं। देखें, बहुत ही आसान सा तरीका है। कवर कितना है यार ना, यो आते ही कनेक्ट करेगा। ये देखें दोस्तों, ये स्ट्रिप है, इसकी होम स्ट्रिप है, ये बिल्कुल ओके है, ठीक है जी। ये ओरिजिनल यूनिट के साथ काम करती है, ठीक है जी। लेकिन जो आम मार्केट से मिलते हैं यूनिट TFT, इनके साथ ये काम नहीं करती अक्सर औक़ात। बहुत सारे दोस्त परेशान होते हैं, ये कैसे मसला हल होगा, ठीक है। जब वो फिट कर लेते हैं उसके बाद ये मसला हो जाता है। इसका आसान सा तरीका है, बिल्कुल सादा सा तरीका है। स्ट्रिप थोड़ी सी ऊपर कर लेनी है, ठीक है जी। ये देखिए हमारे पास ये कार्ड है, ठीक है जी, जिंट कार्ड जो होता है, इसके हम 2 टुकड़े काट लेंगे। थोड़ी सी कम लगा लेंगे, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी। ठीक है दोस्तों, इसको दोबारा फिक्स कर देंगे। अब इसको चेक करते हैं। ठीक है दोस्तों, ये देखें, ये होम बटन है इसका, इसके ऊपर ये थोड़ी सी टेप लगा दें दोनों साइड से। बाज़ ये फिट करने से ये बाज़ ये बटन नीचे हो जाता है, होम बटन अपनी जगह से हिल जाता है, सही तरह से काम नहीं करता। ठीक है दोस्तों, इसको रबर लगा लेते हैं, रबर लगा के चेक करते हैं। पहले इसको फिट कर लें बोर्ड में। इसको ऑन करके चेक करते हैं, देखते हैं कि मेरा मसला हल हुआ है कि नहीं हुआ। ये देखें दोस्तों, बिल्कुल इजीली, बिल्कुल देखें, ठीक है जी, बिल्कुल रेडी हो गया, ओके हो गया। ठीक है दोस्तों, हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर भी करें। शुक्रिया। सारा शो